चार्जिंग जैक के लिए हमारे चार्जिंग जैक का प्रिंट सारा इसका डैमेज है वाटर से। इसको आज रिमूव करके दूसरा पिन लगाना है दोस्तों। जैसे कि वीडियो चल गया तेरे द्वार पे हर बार मैं तो आता रहा तेरे दर पे सदा मैया। फिर मेरा घर क्या तेरा नहीं कितना शोहरत दी अच्छा परिवार दिया वो छोड़ी नहीं कमी नहीं हर पल किस्मत हुई है चर्चा है जमाने में फिर भी रहूं मैं परेशान मेरी माँ चरणों का दे दे मुझे अल्लाह दिया गाड़ी दी कारोबार दिया दौलत दी शोहरत दी अच्छा परिवार दिया कोई भी फोन बनाने से पहले उसको खोलने का इस पर पूरी बॉडी खुलती है डिस्प्ले के जरिए। ये ना कि खोलने में ही आप डिस्प्ले तोड़ ले। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। फिर आएंगे नेक्स्ट वीडियो में। चार्जिंग जैक के लिए हमारे चार्जिंग जैक का प्रिंट सारा इसका डैमेज है वाटर से। इसको आज रिमूव करके दूसरा पिन लगाना है दोस्तों। जैसे कि वीडियो चल गया तेरे द्वार पे हर बार मैं तो आता रहा तेरे दर पे सदा मैया। फिर मेरा घर क्या तेरा नहीं कितना दिया गाड़ी दी कारोबार दिया दौलत दी शोहरत दी अच्छा परिवार दिया वो छोड़ी नहीं कमी नहीं हर पल किस्मत हुई है चर्चा है जमाने में फिर भी रहूं मैं परेशान मेरी माँ चरणों का दे दे मुझे अल्लाह दिया गाड़ी दी कारोबार दिया दौलत दी शोहरत दी अच्छा परिवार दिया।
पसंद आए लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। कोई भी फोन बनाने से पहले उसको खोलने का इस पर पूरी बॉडी खुलती है डिस्प्ले के जरिए, ये ना कि खोलने में ही आप डिस्प्ले तोड़ ले। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। फिर आएंगे नेक्स्ट वीडियो में।